इंडिया डिफीटेड श्रीलंका। श्रीलंका को हरा के खुश हो रहे हो, ऐसे बोले जिम्बाब्वे को बुला के हराते। प्रणाम भैया। अरे बट्टू आओ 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 बट्टू, कैसे हो बट्टू? अरे सुनो, बट्टू का आया है, उसके लिए भी चाय बना देना और थोड़ा अदरक ज्यादा डालना, ठंड बहुत। भैया चिनिया बादाम लाया आपके लिए। अरे क्या बात है बट्टू, क्या बात है, क्या बात है, चिनिया बादाम, क्या बात है। और बताओ बट्टू कैसा है? ठंड भैया, आप बताइए कैसा? ठंड तो बहुत, बस हम बढ़िया है, तुम बताओ तुम कैसे हो? बढ़िया। बिल्टुआ बोला कि भैया आए हैं, हम कहे चले मिल लेते हैं। बहुत बहुत गाँव में आता ही कौन है, काफी लोग तो आते हैं। बहुत बहुत है ना? सही के बच्चे, बहुत सही, बहुत भैया। ठंड तो सच में बहुत है। और बताओ कैसा है माहौल वोल इधर का? माहौल का पूछिए मत भैया, एकदम माहौल का माचुदा पड़ा है। ठीक है, कुछ भी सही नहीं चल रहा है, एकदम लोकतंत्र खत्म हो गया देश से। हाँ सुन रहे हैं, माहौल थोड़ा खराब चल रहा है, समझा, हम भी सुने हैं। भैया भैया ये कैब क्या होता है? बहुत सही सवाल क्यों बता दूंगा, बहुत सही सवाल किए। बहुत लोगों को आइडिया ही नहीं है कि कैब है क्या, समझ रहे हो? तुम बता दो कैब क्या है। कैब जो है ये होता है चार पहिया तो भैया पहले पूरा बात सुनो बटू, बीच में बोल देते हो। ये होता है चार पहिया गाड़ी, कार टाइप का। लेकिन अंतर क्या होता है ना कि कार का जो प्लेट होता है वो होता है वाइट और कैब का प्लेट होगा येलो, तो तुमको पता चल जाएगा कि कैब है। मतलब कुछ भी भैया, इतने बड़े शहर में रहने के बाद भी आप लुल के लुल ही रह गए। मतलब पूरा रामायण बता दिया, आप पूछ रहे हैं सीता किसकी बीवी थी। भाई मालूम है, राम की बीवी है, पूरा रामायण कंठस्थ है, बिल्कुल कंठस्थ है। अरे हम उस कैब की बात नहीं कर रहे हैं, हम उस कैब की बात कर रहे हैं जिसके लिए जनता सड़कों पे है, पूरा आंदोलन है, आग लगा पड़ा है देश में। अच्छा अच्छा अच्छा, समझ गया समझ गया। तो ऐसा बोलो ना, अमित जी वाला, अमित शाह जी वाला कैब। ठीक है, वो कैब क्या है कि वो कैब है सिटीजन अमेंडमेंट बिल, समझा। उस कैब के तहत जो भी नॉन मुस्लिम प्रोस्टिट्यूटेड लोग हैं, तुम बीच में टोक दिए यार, तुम बीच में टोक दिए। संस्कार कहाँ है तुम्हारे पर? संस्कार कहाँ गए? संस्कार बेच के तुम मूंगफली खरीद लाया क्या भैया? तुम बोलो प्रोसिक्यूटेड ही होता है भैया। चलो चलो मान लेते हैं कि प्रोस्टिट्यूटेड होता है। प्रोसिक्यूटेड बोलो, तुम ही बोलो, बोलो कैब क्या? नहीं तुम बोलो, बोलो कैब क्या? तो अरे सुनते हो, इसके लिए चाय मत बना रही है, चाय पियेंगे, चाय पियेंगे तो नहीं, बोलो तुम क्या? बुरा मान गए भैया, ऐसा कुछ नहीं, नहीं बोलेंगे हम। आप बोलिए, आप बताइए, नहीं कुछ टोकेंगे ही नहीं, आप बताइए। सॉरी बोलो। सॉरी भैया, हो गई गलती, नहीं टोकेंगे आगे से आपको, बोलिए। देखो यही होता है संस्कार, संस्कार द्वारा धीरे धीरे संस्कार वापस आने लगा। गुड गुड बटू गुड। तो कहाँ थे हम? प्रोसिक्यूट सताए हुए नॉन मुस्लिम। हाँ, तो जो भी नॉन मुस्लिम सताए हुए लोग हैं उनको जो है भारत सरकार नागरिकता देगी, यही है क्या? ऐसे में तो भैया कहीं से भी दुनिया से कोई भी उठ के हमारे देश में आ जाएगा। हाँ, लेमोनेट की तरह बात मत करो बटू, समझ गए? लेमोनेट की तरह बात मत करो। ये हमारे जो पड़ोसी राष्ट्र हैं, जैसे कि कौन है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, हाँ, इन्हीं तीनों राष्ट्र के लिए है। इन तीनों राष्ट्र से जो भी लोग आएंगे नॉन मुस्लिम सताए हुए लोग, उनको भारत सरकार नागरिकता देगी। बहुत अच्छी बात है, मिलनी भी चाहिए। लेकिन ऐसा हमको लगता है ना भैया कि अगर इसमें मुस्लिम लोगों को भी शामिल कर लेता ना तो बहुत अच्छा हो जाता। देखो ऐसा है, तुमको क्या लगता है, इससे झाटा फर्क नहीं पड़ता, समझ रहे हो ना? रही बात मुस्लिम लोगों को शामिल करने की, तो ये हमारा देश है बट कोई सार्वजनिक शौचालय नहीं कि कोई भी आए हक के चला जाए, समझ रहे हो कि नहीं बात को? समझ रहे हो ना? तो अब एक बात बताओ, ये जो बाकी के 3 देश हैं, ये लोग मुस्लिम बहुल देश है, यहाँ ये खुद के बॉस है, वो यहाँ क्यों आएंगे? कौन इसको सताएगा? वहाँ पे तुम्हारा अपना घर है, घर तो अपने घर के बॉस हो, मेरे घर में रहने आओगे तुम? हाँ वही बात है। लेकिन भैया वैसे हमारे देश में इतना ज्यादा बेरोजगारी, इतना सारा आबादी है, वो लोग भी आ जाएंगे तो कितना बढ़ जाएगा। मतलब हम लोग कहाँ कहाँ करें नौकरी? हिमालय चले जाएं, क्या करें? नहीं तो हिमालय और कहीं जाने की जरूरत नहीं है। पहले पूरा बात समझो, ठंड की वजह से तुम्हारा दिमाग सिकुड़ गया है।
ये उन लोगों के लिए है जो पहले से हमारे देश में रह रहे हैं, मतलब कि किसी भी तरह से इन 3 देशों से सताए गए लोग जो हम भारत देश में आके रह रहे हैं। तो भारत सरकार ने बोला कि जो भी लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले से हमारे देश में रह रहे हैं, नॉन मुस्लिम, उन लोगों को भारत सरकार नागरिकता देगी। ये है। तो भैया फिर ऐसा क्यों, लोग क्यों पूरा हल्ला मचाए हुए हैं कि हम यहीं के हैं, यहीं मरेंगे, हमको देश से निकाला जा रहा है, कहीं नहीं जाएंगे? बिल्कुल बिल्कुल सही बात। क्या है कि देखो, तुम्हारा रोजगार है बेटू, सुबह जाते हो काम पे, सामने आते हो, है कि नहीं जी। अगर तुम्हारा रोजगार नहीं रहता, मतलब बता रहे हैं रोजगार नहीं रहता, तो टाइम पास के लिए कुछ करते कि नहीं? तो कुछ करते, बिल्कुल। तो ये लोग भी वही कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, समझा, सड़क पे जाके टाइम पास कर। अच्छा भी भैया, मतलब इतना ठंड है बाहर कि लोग मुतने तक नहीं निकलता है और लोग जाएगा टाइम पास करने रोड पे। तो सच में बता रहे हैं भाई, ये लोग टाइम पास करने ही गया है रोड पे, और कुछ नहीं। अच्छा ठीक है, मान लिए टाइम पास करने जा रहा है, तो बस कौन जला रहा है? पूरा ट्रेन का ट्रेन फूंक दे रहा है। हाँ, उसके पीछे भी कारण है। कारण क्या वजह है कि अभी क्या है कि ठंड कितना, तुम देख लो, ठंड से मतलब गाँव फट चुका है लोगों का। तो ये लोग सोचे कि चलो चलते हैं टाइम पास करने के लिए, लेकिन जब बाहर निकले तो शीतलहर चल रहा था, भयानक वाला शीतलहर। अब करे क्या करे? तो क्या किए कि ट्रेन में, बस में, गाड़ी में आग लगा के ताप लिए। मतलब मासूम लोग हैं ये लोग, ठंडी से बच रहे थे। ऐसा थोड़ी होता है। अरे ऐसा ही हुआ है, ठंडी से बचने के लिए आग लगाया और कोई रीजन नहीं है। मजाक कर रहे हैं आप। और तुमको अभी समझ में आ रहा है? अरे ये चूतिए लोग हैं, ये सब के सब चूतिए लोग हैं, भोंसड़ी वाले, समझा? कोई बोला कौवा कान लेके भाग रहा है, तो कौवा के पीछे दौड़ जाएंगे। अरे भाई कान देखो, कान अगर जगह पे है तो कौवा के पीछे तुम भागोगे? क्यों भागोगे कौवा के पीछे? नहीं, लेकिन भागेंगे कहाँ? कौवा के पीछे। लेकिन ये जो पुलिस कर रही है ना, वो भी सही नहीं कर रही है। ये जो जामा मस्जिद में घुस के निर्दोष छात्रों को, पहले फैक्ट चेंज करो, जामिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, ठीक है, जामिया इस्लामिया में घुस के पुस्तकालय में, समझ रहे हैं आप कि इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ, पुस्तकालय में घुस के निर्दोष छात्रों को पीटा, क्यूट क्यूट लड़कियों को नहीं छोड़ा। समझ रहे, तुम्हारा दर्द हम समझ रहे हैं। एक बात बताओ कि पिछले साल तुम्हारा छटका भाई, क्या नाम है, बिल्टू वाला, वो बोला कि हमको भोजपुरी फिल्म का हीरो बनना है, खेसारी लाल यादव की तरह। और जब तुम उसको बोला कि सब चुतिया पे ध्यान मत दो, पढ़ाई पे ध्यान दो, तो क्या किया था? तुम्हारा नया रेडियो दीवार पे मार के तोड़ा था कि नहीं तोड़ा था? तो फिर तुम क्या किया? करना क्या था? सूते धर के, कि क्या होता है ना भैया, कुछ लोग होता है लात का भूत, वो बात से मानता नहीं, धर के उसको सूते बल भर। एक वो दिन है, एक आज का दिन, फिर ऐसा दोबारा बकचोदी कभी नहीं किया। और भगवान की दया से, आप लोग के आशीर्वाद से अभी एनडीए निकाल के अच्छा सर्विस कर रहा है, खुश है बच्चा। हम तुमसे ये क्यों पूछे मालूम है? क्योंकि क्या होता है कि तुम घर के मालिक हो, तुम घर के स्तंभ हो, कुट्टा। तब घर के स्तंभ होने के नाते तुम्हारा कुछ कर्तव्य, फर्ज बनता है कि कभी कड़क होना, कभी सॉफ्ट होना, अगर कोई गलती करे तो उसे सजा देना, समझ रहे हो ना? तो तुम इसलिए बिल्टुआ को मारा, जो वो आगे से ये ना करे। उसी तरह हमारा भी जो गवर्नमेंट है, पुलिस प्रशासन है, वो भी थोड़ा सख्त होना पड़ता है कि इस तरह की घटना बाद में ना हो। रही बात जामिया इस्लामिया की, तो जामिया इस्लामिया के अंदर क्या हुआ ये तुमको कौन बताए? मीडिया बताए, करेक्ट। और मीडिया क्या है? इंटेलेक्चुअल बुद्धि। मीडिया मादरचोद है। ये तुमको वही चीज बताती है जो उनको फायदा करे, जिनसे उनकी टीआरपी बढ़े। सत्य झूठ क्या है इससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ रहे हो ना बात? तो ये वही चीज दिखाएंगे जिनसे उनको फायदा हो। तो ये सब कुछ नहीं। अब उस दिन क्या हुआ नहीं हुआ ना हमको मालूम है ना तुमको मालूम है, समझ रहे हो? समझ रहे भैया, ना हमको मालूम है ना आपको मालूम है। लेकिन इतना बड़ा बड़ा सेलिब्रिटी लोग प्रोटेस्ट कर रहा, कुछ तो बात होगा। कौन सेलिब्रिटी है? स्वरा भास्कर। ये कौन है? कौन है तो हमको भी नहीं पता। फरहान अख्तर। अरे बेटे, हम तुमको शुरू में ही बोले ना कि बेरोजगारी भी एक चीज होता है भाई। अब जेसीबी की खुदाई तुम कब तक देखोगे? जेसीबी की खुदाई देखते देखते मन भर गया,
तो सोचा चलो आज कुछ तूफानी करते हैं, पहुंच गया रोड पे जय हिंद जय भारत करने के लिए, यही है। चलिए मान लिया भैया उसके पास कुछ काम नहीं है, तूफानी करने चला गया। लेकिन भैया आलिया भट्ट, हाँ बटुक पागल हो क्या तुम? हाँ साफ पागल हो क्या बटुक तुम? अरे बच्ची है वो, उसके बाद भी तुम विश्वास करते हो? वो तो कुछ भी बोल देती है यार। अगर वो इतनी समझदार रहती तो तुम सोचो वो रणवीर कपूर की गर्लफ्रेंड रहती। हाँ अरे यार वो तो आज भी समझती है कि चंदा उसका मामा है, किसी भी दिन ऊपर से उतर के उसकी मम्मी को राखी बांध देगा। उसको मतलब इन सब चीजों में, बच्ची है वो, उसको मतलब। ठीक है भैया, कैब का तो पूरा हमको क्लियर हो गया। हाँ एक और कुछ चल रहा है, वो एनआरसी क्या है भैया? कर दिया ना तुम फरहान अख्तर की तरह बात करने लगे बटुक तुम। हाँ जो चीज आया ही नहीं है वो तुम क्यों पूछ रहे हो? हाँ जिस दिन आएगा एनआरसी बात करेंगे, ठीक है, बताएंगे तुमको उसके बारे में, समझ भैया वो चाय बोल दीजिए ना भैया, बहुत देर हो गया। चाय मंगा लीजिए। ऐसा है बटुक कि चाय तो नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि चाय कोई बना ही नहीं रहा, समझा? ऐसा करो तुम, चलो शाम में बजरंगबली चौक है ना, वहाँ उस चौक पे चाय पियेंगे, ठीक है? ठीक है, चलो प्रणाम भैया। चलो चलो खुश रहो।